नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा ब्लॉगिंग वीडियो में। तो आज मैं जा रहा हूँ पंचघाघ, जो कि खूंटी से 15 किलोमीटर दूर है। वहाँ पर दोस्तों के साथ पिकनिक मनाने जा रहा हूँ। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर मुझे फेसबुक से देख रहे हैं तो मुझे फॉलो कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फाइनली हम लोग अभी पहुंच गए हैं पंचघाघ और मेरे पास देखिए चिकन और बर्तन है और बाकी लोगों के पास यहाँ का व्यू बहुत अच्छा है। फैमिली के साथ अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं यहाँ पर। आइए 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 चलिए। चिकन धुला जाएगा ना। हाँ हाँ
किया हुआ है सब, नहीं किया। पानी नहीं जाना चाहिए। तेल अभी छूटेगा ना थोड़ा बहुत, चिकन से निकलेगा ही। हाँ छोड़ेगा ना। अभी देखिए ना, इन लोग का गलती वही करती है ना, मसाला डाल देती है। एक बार मसाला डाल दिए ना तो पानी हो जाता है चिकन का। तब तक भूंजिए जब तक चिकन पूरा पक ना जाए। कौन सा पत्ता है? बस इतना कर। देखो मेरे पीछे डिक्की में ना दिख रहा है। अब खा पी कर आराम से अब जा रहे हैं अपना अपना घर। और ये देखिए मैं ये ले जा रहा हूँ, कार तक ले जाना है मुझे।
हम लोग अपना अपना घर आ चुके हैं। और जो लोग पिकनिक मनाने का सोच रहे हैं रांची के या खूंटी के, तो मैं उन लोगों को पंचगाघ वाटरफॉल रिकमेंड ज़रूर करूँगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर मुझे फेसबुक से देख रहे हैं तो मुझे फेसबुक में फॉलो कर लें।